बहुत से लोग वाकिफ नहीं, इवन के लोग इसको सही प्रोनाउंस भी नहीं करते। द वर्ड इज कैरोप्रैक्टर। जो इलाज है उसको कहते हैं कैरोप्रैक्टिक थेरेपी। ये बहुत राइज है फॉरेन कंट्रीज में, यूके, यूएसए, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज्यादा कॉमन है। वहाँ हर दूसरी तीसरी स्ट्रीट पे एक क्लिनिक मौजूद है, आपका एक कैरोप्रैक्टर मौजूद होता है। इवन वहाँ पर तो ये भी है कि कोई छोटा मोटा एक्सीडेंट भी हो आपका, पहले आप जनरल डिस्पेंसरी डॉक्टर से नहीं मिलते, पहले आपको भेजा जाता है लिख के कैरोप्रैक्टर के पास। पहले वो चेक करता है कि आपकी बॉडी अलाइंड है, आपके ये पाँव इवन है, आपका पेल्विक टिल्टेड तो नहीं है। उसके बाद वो एक सेशन के बाद फिर आपको मेडिसिन दी जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आपने बहुत सारे तरीका इलाज तो देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको कुछ मुख्तलिफ तरीका इलाज दिखाने जा रहे हैं। बाद लोग इससे वाकिफ़ भी होंगे, लेकिन बाद लोग जो है वो नए होंगे, इसके बारे में जानते नहीं होंगे। तो इसी सिलसिले में हम यहाँ डॉक्टर सलीम से हमने रब्ता किए, यहाँ पर आए हैं और आपको यहाँ के सेशंस वगैरह भी दिखाएंगे, लोगों की राय भी जानेंगे यहाँ पे कि लोगों को जो कितना फ़ायदा होता है, कितना इफ़ेक्टिव जो है तरीका इलाज है। ओके, मेरे साथ जो पेशेंट मौजूद है, याया इनका नाम है। ही इज़ वेरी यंग बॉय। क्रिकेट खेलते हुए इनकी लोअर लुम्बर के अंदर इश्यूज आ गए थे, दैट इज L4, L5, S1। तो आज हमारे पास ये अपने फर्स्ट सेशन के लिए मौजूद हैं और हम इनका सेशन करेंगे। रिलैक्स रहना है। एक्सेलेंट, वेरी नाइस। या उस तरफ घूम जाइए, ऑपोजिट। कम ओवर द एज, यस, बिल्कुल ठीक है। पोजीशन इज राइट। यू हैव टू बी इजी। या सांस लो बेटा। इनहेल देन एक्सेल। ओके, एक्सेलेंट, बिल्कुल लूज। वेरी नाइस बेटा, एक्सेलेंट। और ढीला, एक्सेलेंट, जबरदस्त। आइए उल्टा होकर लेट जाइए। फेस शुड बी ओवर देयर, राइट हैंड हेड रेस्ट। हाथ नीचे गिरा दीजिए। कैमरा क्लोज। एक्सेल आउट। वेरी नाइस। वन मोर टाइम। या गुड। और क्रिकेट के अलावा कोई स्पोर्ट्स करते हो? ओके, चलो पीछे आ जाओ, ऐसे लेटे लेटे थोड़ा सा। और बस बॉडी के साथ हाथ अटैच होंगे, चेहरा एक तरफ। गुड, शाबाश। क्या उठ के बैठिएगा, जैसे बाइक में बैठते, एक लेग इधर एक लेग उधर। एक्सेलेंट। हैंड शुड बी ओवर द ऑपोजिट शोल्डर्स। यस, कमर सीधी कीजिए। क्या रिलैक्स है सच में? ओके, गुड। थोड़े से कंफ्यूज हो, ठीक है। अब ये टांग उधर रख के बैठ जाओ। हाँ, थोड़ा पीछे आ जाओ। दाएं बाएं हाथ फैलाओ, कमर को सीधी करो और मेरे हाथों के पीछे हाथ रखो, मेरे हाथों के ऊपर हाथ रख दो, गर्दन के पीछे। ऊपर देखते रहो और ऊपर देखो, यहाँ तक के पीछे गिर जाओ। जान लगा रहे हो बेटा, जान लगा रहे हो। बी इजी। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है। दोनों हाथ पेट के ऊपर रख दीजिए। या पेट के ऊपर रखिएगा दोनों हाथ, शाबाश। बॉडी लूज, एक्सेलेंट, एक्सेलेंट, गुड, गुड। सांस लो, शाबाश। गिरा दो घुटना नीचे जमीन की तरफ। गिव मी ए बिग स्माइल। गुड, ठीक है। 3 पे सांस सांस बाहर, 1 2 3। गुड बॉय। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। डॉक्टर साहब अपना तारुफ कराएंगे अपना? मैं डॉक्टर सलीमुद्दीन, कराची से। आई एम ए कैरोप्रैक्टर। ठीक है। और लोगों की स्पाइंस को मैनिपुलेट करना और मोरों को एडजस्ट करना मेरा मेन काम है, मेरा पैशन है, मेरा शौक़ है। जी जी। और मैं लकी इसलिए भी हूँ कि मैंने अपना शौक़ को ही अपना प्रोफेशन बनाया। इस वजह से भी अल्लाह ने ज़्यादा मेरा हाथ पकड़ा और इस फील्ड में अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हूँ। बताया से किया है, दैट इज़ फ्रॉम थाईलैंड।
एक बड़ा शहर है, कैरोप्रैक्टिक इंस्टीट्यूशन काफ़ी सारे हैं वहाँ पे, और ये काम करते करते मुझे तकरीबन 13वां साल है, 12 साल कंप्लीट हो गए मेरे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तरीका इलाज के बारे में थोड़ा बताएंगे, बहुत लोग ये से वाकिफ भी नहीं होंगे। बहुत से लोग वाकिफ नहीं, इवन के लोग इसको सही प्रोनाउंस भी नहीं करते। द वर्ड इज कैरोप्रैक्टर, और जो इलाज है उसको कहते हैं कैरोप्रैक्टिक थेरेपी, ठीक है। और ये बहुत राइज है फॉरेन कंट्रीज में, यूके, यूएसए, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज़्यादा कॉमन है। वहाँ हर दूसरी तीसरी स्ट्रीट पे एक क्लिनिक मौजूद है, आपका एक कैरोप्रैक्टर मौजूद होता है। इवन वहाँ पर तो ये भी है कि कोई छोटा मोटा एक्सीडेंट भी हो आपका, तो पहले आप जनरल डिस्पेंसरी डॉक्टर से नहीं मिलते, पहले आपको भेजा जाता है लिख के कैरोप्रैक्टर के पास। पहले वो चेक करता है कि आपकी बॉडी अलाइंड है, आपके पाँव इवन है, आपका पेल्विक टिल्टेड तो नहीं है। उसके बाद वो एक सेशन के बाद फिर आपको मेडिसिन दी जाती है। जब भी आप गिरे किसी ऊंचाई से, एक्सीडेंट हुआ या रोड एक्सीडेंट हुआ किसी भी कंडीशन का, तो पहले वहाँ आपको कैरोप्रैक्टर ही देखेगा। फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट वही कैरो है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपके पास जो पेशेंट्स आते हैं सबसे ज़्यादा इश्यूज जो होते हैं उनमें पेशेंट मेनली शियाटिका के आते हैं, और जिनकी कमर में तकलीफ होती है, जिनको पेल्विक टिल्ट होता है, फ्रोजन शोल्डर होता है, या गर्दन में तकलीफ होती है, या गर्दन के शियाटिका से हाथ में तकलीफ होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात लोगों से शेयर करूंगा कि लोग समझते हैं शियाटिका सिर्फ कमर के दर्द को, जो टांग में फॉरवर्ड हो रहा है, रेडिएट हो रहा है, उसको कहते हैं। ऐसा नहीं है। शियाटिका दो किस्मों के होते हैं। गर्दन के मोहरों में भी प्रॉब्लम होगी तो कोई एक हाथ या उसकी उंगलियां सुन हो जाएंगी, या वो काम नहीं करेगा, उसका फंक्शन वीक हो जाएगा, मोटिलिटी हाफ हो जाएगी। फ्री शोल्डर भी कभी कभी नेक की प्रॉब्लम की वजह से ही होता है। तो समझें, जो स्पाइन गर्दन में आपकी सर्वाइकल है, फिर थोरेसिक है, फिर लोम्बर है, उसके बाद सैक्रल है, या कॉक्सिस का कोई इशू है, तो ये तमाम चीज़ें हम डील करते हैं इसमें। बाकी ये भी मैंने सुना है कि जैसे डॉक्टर कहते हैं सर्जरी का जिस पेशेंट को, तो आप बगैर सर्जरी के यहाँ पे ट्रीटमेंट देते हैं उसको, असल काम ही यही है। मैं तो खुला ये कहता हूँ कि जिसको सर्जरी नहीं करवानी वो इधर आ जाए। ठीक है। हाँ, कुछ केसेस में जो हाँ बहुत डैमेज है, चाहे एक्सीडेंट है या कोई और सिवेरिटी है, या पेशेंट दबी गया किसी वजन के नीचे, आते हैं ऐसे केस भी, तो वहाँ पर हम वो केस से लेते हैं। वहाँ जाहिर सी बात है, एक चीज़ मोहरे टूटे हुए या कंपाउंड फ्रैक्चर्स हैं, तो वहाँ हम थोड़ी झटके देंगे या ट्रैक्शन देंगे। अच्छा, एक पेशेंट यहाँ से जो है सेहतयाब हो जाता है आपके इलाज से, उसके बाद ऐसा तो नहीं होता कि बाद में दोबारा वो सेम इशू सामने आ जाए? 100 में से 100 में से 5 से 6% ऐसा भी होता है, क्योंकि लोग यहाँ पे समझते हैं कि हम बिल्कुल 0 मीटर हो गए, और कोई एहतियात नहीं होती। वही नरम फोम पे सोते हैं, वही स्प्रिंग मैट्रेस यूज करते हैं, झुक झुक के काम करते हैं, फिर वजन उठाते हैं। खासकर एथलीट्स में तो बहुत होता है ये। मेरे पास जो एथलीट एक दफ़ा आ गया, वो हर 6-8 महीने बाद वापस आता है कि इस दफ़ा मैंने बॉलिंग कराई हो गया, झुक के फील्डिंग की हो गया, डाइव मार के बॉल पकड़ी तो ये हो गया, या जिम में मैंने स्क्वाट्स कर ली और बेल्ट नहीं बांधी हुई थी, या फिर मैंने टी बार लगा ली विंग्स के लिए तो दोबारा हो गया। अच्छा। एहतियात इलाज से बेहतर है, इसलिए मैं कहता हूँ एहतियात करें ताकि बार बार ना आना पड़े। जी, बाइक जो चलाते हैं आप, आपको पता है वो तो एक कसीर तादाद है यार। ये आपके जो लोग डिलीवर करते हैं, नाम नहीं ले रहा, फूड जो डिलीवर करते हैं वो, और फार्मास्यूटिकल के मेडिकल रैप्स, और जितने भी लोग बाइक पे हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स के, इनकी तो लाइन लगी रहती है। अच्छा, आते रहते हैं, इशू रहते हैं। यहाँ की रोडें खराब है इतनी। सही। तो बाकी आप ये बताएं कि एक आम इंसान को कैसा लाइफस्टाइल गुजारना चाहिए जो वो सेट रहे? कॉन्शियस लाइफस्टाइल। वजन उठाते हुए 2 बार सोचें कि कमर झुकी तो नहीं है, कमर सीधी रख के वजन उठाएं टांगों के बल पे। ठीक है। दूसरा, पानी का इंटेक पूरा रखें। तमाम लोग बेकरी आइटम छोड़ दें, उसमें सोडियम बाइसल्फाइड, सोडियम मेल्जेट होता है जो डिस्क को डिहाइड्रेट करता है। ठीक है, वो नहीं खाना है आपने। और हाँ, समुद्री नमक अवॉइड करना है, पहाड़ी नमक खाना है, लाहौरी नमक जिसे कहते हैं, या पिंक सॉल्ट कहलाता है या रॉक सॉल्ट कहलाता है, वो यूज़ करेंगे। और हाँ, प्लीज़ अवॉइड चिकन। ये एक ऐसा जहर है कि जिसके बारे में ज़्यादा बोलूँगा तो लोग मेरे दुश्मन हो जाएंगे। चिकन नहीं खानी आपने। हाँ, देसी चिकन है, घर की पली हुई है, ठीक है, बिल्कुल यूज़ करें, आई डोंट माइंड। लेकिन चिकन खाने से जो जो हो रहा है मैं आपको बयान नहीं कर सकता। पूरी जनरेशन बर्बाद हो गई। हड्डियाँ मजबूत रखने के लिए आपको दूध का इस्तेमाल करना है, दही का इस्तेमाल करना है, पनीर, ऐसी चीज़ें जो डेयरी प्रोडक्ट्स में आती हैं। इसके अलावा अंडे इस्तेमाल करें, और खजूर में कैल्शियम है, खजूर यूज़ करें। तो मलंगा जिसे बेसल सीड्स कहते हैं वो इस्तेमाल करें, उसमें दूध से भी ज़्यादा कैल्शियम है। हैरानगी की बात तो ये है। और इसके अलावा जिसे कहते हैं मखाने यूज़ कर सकते हैं आप, या साबूदाना जो लोग खीर बना के खाते हैं, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम का इंटेक होगा और विटामिन डी का होगा तो हड्डियाँ कहीं नहीं जाती हैं आपकी। अच्छा, बाकी जैसे आपने कहा कि जैसे बाद लोगों की चाल आउट हो जाती है, तो वो भी आ सकते हैं आपके पास? वही तो आते हैं मेरे पास जो बिल्कुल टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। कोई लोग झुक के लॉक होके आते हैं, कोई टेढ़ेपन में आते हैं। वो यूँ आते हैं कि जब नर्व कॉम्प्रेशन हो जाती है तो ब्रेन का कंट्रोल मसल से खत्म हो जाता है। एक तरफ की मसल रिलैक्स हो जाते हैं, एक तरफ के टाइट हो जाते हैं, अल्टीमेटली लोग यूँ हो जाते हैं। कभी पतंग उड़ाई है आपने? अगर कंधे सीधे नहीं बने तो एक तरफ टेढ़ी उड़ती रहेगी वो बेचारी,
तो आप फिर क्या करते हैं, उसको बैलेंस करते हैं। तो जिंदगी का नाम ही बैलेंस है, आपका चलना फिरना बैलेंस है, हर चीज बैलेंस है। गुड, करवट लीजिएगा मेरी तरफ। ज्यादा तकलीफ इस टांग में है, ऊपर वाली में, यानी लेफ्ट। किनारे पे आ जाइए इरफान सर, हाथ ऐसे कर लीजिए। ओ चेहरा झुका हुआ है आपका, चेहरा झुकना नहीं है, ऐसे रहना कड़क, जैसे लेटे में भी खड़े में। ये पाँव सीधा कीजिएगा, नीचे वाला। बिल्कुल रिलैक्स रहना है। ठीक है, ओके जी, सब घूम जाइएगा। ठीक है, ओके, पाँव लंबे करके लेटिएगा। बॉडी लूज, टांग की रान वाला हिस्सा रिलैक्स करें। ठीक है, लेट जाइए। ठीक है, लेट जाइए, मैं देख लेता हूँ। इरफान भाई, सांस बाहर निकालिए, एक्सेल आउट। इरफान भाई, ज्यादा पेन हो तो रिपोर्ट करना मुझे। हो रहा है? इरफान भाई, वॉक करके दिखाइए। तेज से चलें भले, कोई इश्यू नहीं है। चेहरा ऊपर करके। वो टेढ़ापन तो बिल्कुल खत्म हो गया। अब आप उल्टा लेटें, मैं हैमर करूंगा। ये वाली लेग है ना, शियाटिका का शदीद खिंचाव है इनको, शदीद। ऐसा लगता है जैसे नस खिंच रही है, बहुत शदीद। जब भी मेरे पर रिपोर्ट हुए थे, पूरे टेढ़े चलते थे, पूरी तरह टेढ़े थे ये। अल्लाह का शुक्र है, सेकंड विजिट ही थोड़ा सा सीधा हुआ है, लेकिन ये कि अभी भी खिंचाव थोड़ा बाकी है इनका। तो हाँ, कितने सेशंस में सेट हो जाते हैं तकरीबन पेशेंट? ज़्यादा क्रॉनिक डिजीज हो या ज़्यादा मल्टीपल बल्जेस हो तो 3 से 4 विजिट, 5 विजिट तक जाते हैं, वरना 2 से 3 विजिट इनफ होता है। मोर और लेस वाली बात होती है, हर आदमी के इंडिविजुअल सिम्टम्स अलग ही हैं। जी जी। जब नर्व कंप्रेस होती है तो शियाटिक नर्व से करंट नीचे आना बंद हो जाता है। ब्रेन से जो इम्पल्स आता है जी। हमारा ब्रेन करंट पे ही बॉडी कंट्रोल करता है। ठीक है। तो कूल्हे में जो मसल्स हैं ग्लूटेल, उसके बिल्कुल नीचे प्रीफॉर्मिस होते हैं, उसका कंट्रोल खो जाता है तो आपके बॉटॉक्स में, लेग में दर्द होता है, किसी भी एक जानिब या कभी कभी दोनों लेग्स में। ये लेग पूरी उठाइए, बगैर घुटना मोड़े, बस कंट्रोल, हिज गॉट द कंट्रोल। अब ये आगे पीछे उल्टा भी चल सकते हैं और ये आगे भी चल सकते हैं। ठीक है। कुछ लोग समझते हैं कि हैमर टैपिंग जो ASMR में कर रहा हूँ ये कैरोप्रैक्टिक्स का हिस्सा है। हाँ, कुछ रीजन्स में ये भी है, चाइनीज रीजन में है और वियतनामीज भी करते हैं, लेकिन अगर आप देखेंगे वेस्टर्न कंट्रीज में, UK USA में ये नहीं है। यहाँ पर हम कम्बिनेशन में इसको चलाते हैं ताकि कंप्लीट हेल्थ के साथ एक सिम्टोमेटिक रिलीफ भी पेशेंट को मिल जाए। ASMR में हैमर से करता हूँ और ये किसका मुखफ़फ़ है, एब्रीविएशन जो लोग पूछते हैं वो है ऑटोनोमस सेंसरी मेरिडियन रिस्पॉन्स। इससे स्कार मसल्स बहुत जल्दी एक्टिव मसल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो पेशेंट विद इन डेज ठीक हो जाता है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। और अगर फॉरेन कंट्रीज में ऐसा पेशेंट जाएगा तो उसको 21-22 सेशंस के लिए बुलाया जाता है। बहुत स्लो करते हैं, बहुत स्लो चलते हैं, स्पेस ही स्लो है उनका, कैरो का। लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि लोग चाहते हैं कि बहुत जल्दी ठीक हो जाएं, तो हमें मुख्तलिफ आर्ट्स को कंबाइन करके
इनको जल्दी उठाना है, बेड से जल्दी उठाना है। ठीक है, जबरदस्त। ये फेसिड जॉइंट्स को हिट कर रहा हूँ मैं, लेकिन उनके बीच में जो गैप है वहां पे, क्योंकि नर्व्स का इन आउट वहीं से ही होता है। टफ मसल्स पे जाहिर है हमें बड़ा हैमर लेना है। देखने में लगता है कि मरीज को पेन हो रहा होगा, थोड़ा बहुत होता भी होगा जितना इंजेक्शन लगवाने में होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आवाज सुन के आप डर जाएं, जी हाँ, इतना पेनफुल है नहीं। नजर भी आ रहा है और रिलैक्स लेटे हुए भी हैं। वो रिलैक्स लेटे हैं बिल्कुल। इरफान भाई उठें, अब वॉक करके दिखाइएगा मुझे प्लीज। मेरा नाम है इरफान लतीफ़, फैसलाबाद सिटी से बिलोंग करता हूँ। 2 साल पहले मेरे को एक पेन हुई थी, जो कि मेरी डिस्को में प्रॉब्लम थी L4 L5 में, ठीक है। तो जिसका मैंने ट्रीटमेंट काफ़ी मुख्तलिफ हॉस्पिटलों में कराया। मेरा टांग में पेन आ जाता था, पेन बिल्कुल भी नहीं रुकता था ना, और दर्द बढ़ता जाता था। ठीक है। तो मैंने फिजियोथेरापी भी 1 मंथ के लिए करवाई। उसके बाद फिर मैंने लाहौर से भी ट्रीटमेंट करवाया। मुझे 15 दिन या 10 दिन रिलीफ मिलता था, उसके बाद फिर प्रॉब्लम हो जाती थी। सही। इनके पास में हाजिर हुआ, ठीक। इन्होंने मेरा सेक्शन लिया, उसके बाद तकलीफ कुछ बेहतर हो गई, बेहतर और उसके बाद फिर दूसरा सेक्शन परसों था, उसमें भी कुछ बेहतरी आई है, और आज तीसरा सेक्शन है। अभी तो उम्मीद है कि मैं कोई 50% या 60% बेहतर हो गया। पहले तो मैं खड़ा भी नहीं हो पा रहा था, ठीक है। लेकिन जिस दिन मुझे फर्स्ट टाइम ये लेके आए मेरे लड़के, बल्कि बैसाखी भी मेरे साथ थी और चेयर भी मेरे साथ थी, सही है। और गाड़ी से पकड़ के लेके आए थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब तो मैं गाड़ी से खुद ही निकल के आता हूँ और खुद ही जाता हूँ। तो माशाल्लाह। अब तो चलने में भी अभी आपके सामने चल रहा था, कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं हो रही थी, क्योंकि ये सेक्शन लेने के बाद कुछ बेहतरी और फील की है मैंने, जो कि अच्छा। मेरी नसें खींच रही थी पीछे जी। से बिल्कुल सीधा खड़ा होने में, जिसकी वजह से मैं बैंडेज इसलिए हो गई थी कि वो नसें खींचती थी, ठीक है। जिसकी वजह से मेरी कमर राइट साइड को झुक गई थी ना, वो नस खींचने की वजह से सीधा नहीं हुआ पा रहा था। और फिर 15 दिन से तो ये पेन कंटिन्यू हो रही है। तो वो फिर मैं राइट साइड को जब झुक के चलता था तो वो फिर एक आदत सी पक गई थी, जिसकी वजह से सीधा नहीं हो पा रहा था। तो इन्होंने फिर फर्स्ट दिन कोई एक्सरसाइज करवाई मुझसे, फिर 1-2 एक्सरसाइज करवाई हैं और फिर बताई हैं, जिसकी वजह से अब सीधा तो मैं ऑलमोस्ट पहले सेक्शन में ही हो गया था तकरीबन। तो लेकिन वो नस जो अभी भी खींच रही थी उसका प्रॉब्लम था, लेकिन अभी भी जो मैं लास्ट चला हूँ उसमें मेरे को कोई 70-80% बेहतरी नजर आई। डॉक्टर साहब फिर एंड करते हैं वीडियो को, आप यहाँ का एड्रेस बता दें और कोई जी, मेरा क्लिनिक तो। गुलशन इकबाल में है, बेंगलुरु नंबर A371, शारे अल कुद्स, ब्लॉक 5, गुलशन इकबाल, नियर मोची मोड़ सिग्नल, जहाँ कॉन्टिनेंटल बेकरी बनी है अभी गुलशन इकबाल वाली, तो उससे सीधा अंदर आएंगे तो आपको मिल जाएगा क्लिनिक। मिल जाएगा। बाकी व्हाट्सएप नंबर पर आप मेरा नंबर मैं बता देता हूँ 03042357 और टाइमिंग्स वगैरह क्या है? टाइमिंग दोपहर 3 बजे से रात 10:30 की है। 10:30 कभी भी आ सकते हैं यहाँ पे, या अपॉइंटमेंट लेके आए तो बेहतर होगा, ज्यादा टाइम मिलेगा, वेटिंग कम करनी पड़ेगी, लेकिन वॉक इन पेशेंट भी आता है, हम अटेंड करते हैं। संडे भी ओपन है? संडे ओपन है यार, बिल्कुल। ईद पे ओपन है, बकरीद पे ओपन है।